passed near the meadows over the still stream. The bird is fled from the tree where it was sitting before, and it is now passing through the nearby meadows across the stream, up a hill and into the next valley. मतलब इन सबको क्रॉस करते हुए अब बर्ड दूर जा रही है, मीडोज को पास करते हुए, एक रिवर को पास करते हुए, हिल्स को पास करते हुए अब वो दूर जा रही है. एंड नाउ इट इज़ बैरीड डीप, और अब ऐसा लग रहा है कि उसकी वॉइस कहीं दूर गहराई में दफन हो गई है. इन द नेक्स्ट वैली ग्लेड्स, अब वह नाइटिंगेल किसी दूसरी वैली में चली गई है. वॉज इट अ विजन और अ वेकिंग ड्रीम? अब पोएट को समझ नहीं आ रहा है कि ये क्या एक विजन था या दिन में देखा हुआ कोई सपना था, कोई रेवरी थी. नाउ दैट द बर्ड इज फ्लेड, द स्पीकर इज नॉट श्योर इफ ही एवर एंटर्ड इट्स वर्ल्ड एट ऑल. He thinks that maybe the experience was just a waking dream and not really true. Fled is that music. अब वो म्यूजिक मुझसे दूर जा चुका है क्योंकि वो चिड़िया उड़ गई है. Do I wake or sleep? I'm not sure if I'm awake or asleep. So this is where the poem ends. With the confusion in poet's mind if he ever entered the nightingale's world or not.